नेक्स्ट क्वेश्चन, using analytical method calculate support reactions for the beam loaded as shown in figure. ओके स्टूडेंट्स, पहले डायग्राम देखो। डायग्राम में ना ए बी पार्ट क्या है? ओवरहैंगिंग पार्ट ना, ठीक है ना। उसके बाद एट बी हिंज सपोर्ट, एट डी क्या है? रोलर सपोर्ट। तो स्टूडेंट्स ओवरऑल ये जो बीम है ना कैसा है? ओवरहैंगिंग बीम, ठीक है। उसके बाद अब देखो ना, ये जो रोलर सपोर्ट है ना स्टूडेंट्स, इसका सरफेस कैसा है? हॉरिजॉन्टल। अब इस सरफेस को ना, इस सरफेस को रिएक्शन कैसे होती है? परपेंडिकुलर। सो सरफेस हॉरिजॉन्टल मतलब रिएक्शन आर डी क्या होगी? वर्टिकल, ठीक है। उसके बाद एट बी क्या है? हिंज सपोर्ट ना। देखो ना, मैं ये पॉइंट बी ना यहां पे दिखाता हूं। अगर बी हिंज सपोर्ट हो तो जनरली दो रिएक्शन, हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एच बी एंड वर्टिकल रिएक्शन वी बी, एंड इन दोनों का नेट क्या होता है? आर बी, ठीक है। अब स्टूडेंट्स ये लोडिंग जो है ना उसको ऑब्जर्व करो। ये फोर्स क्या है? वर्टिकल डायरेक्शन में है, ये फोर्स भी वर्टिकल डायरेक्शन में, यूडीएल की एक्शन भी वर्टिकल डायरेक्शन में ना, एंड इंपॉर्टेंट क्या है? आर डी ऑल्सो इन द वर्टिकल डायरेक्शन, ठीक है ना। इसका मतलब यहां पे हॉरिजॉन्टल एक्शन जीरो। अगर हॉरिजॉन्टल एक्शन जीरो हो तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन जीरो। अब एच बी जीरो, इसका मतलब आर बी इक्वल टू क्या होगा? वी बी, ठीक है ना। अब आर बी इक्वल टू वी बी होगा, ठीक है ना। सो यहां पे ना स्टूडेंट्स देखो ना, एट बी हम डायरेक्टली यहां पे क्या ड्रॉ कर सकते हैं? आर बी, ओके। एट द सेम टाइम देखो ना, ये जो यूडीएल है ना स्टूडेंट्स, यूडीएल की जगह क्या रिप्लेस करेंगे? इक्विवेलेंट पॉइंट लोड। टोटल स्पैन 4 मीटर ना, तो एग्जैक्टली मिड पॉइंट पे जो डॉटेड पॉइंट लोड आएगा ना उसकी मैग्नीट्यूड होगी 300 इंटू 4 मतलब 1200, ठीक है। सो देखो इसकी बना हम सिंप्लीफाइड डायग्राम ड्रॉ करेंगे। सो सिंप्लीफाइड डायग्राम क्या है? देखो अभी सिंप्लीफाइड डायग्राम क्या है? सबसे पहले इसको एज इट इज ड्रॉ करेंगे, ठीक है। अब एट बी यहां पे रिएक्शन होगी आर बी, एट डी रिएक्शन आर डी, ठीक है ना। एंड ये जो सी डी पार्ट है ना स्टूडेंट्स, इस पे हम क्या ड्रॉ करेंगे? इक्विवेलेंट पॉइंट लोड कहां पे आएगा? 4 मीटर के मिड पॉइंट पे, मतलब 2 मीटर ना। सो यहां पे डॉटेड पॉइंट लोड मैग्नीट्यूड 300 इंटू 4 मतलब 1200 न्यूटन। समझ में आ रहा है? ओके, अब एक्चुअल कैलकुलेशन शुरू करेंगे। स्टूडेंट्स कैलकुलेशन की शुरुआत कैसे करेंगे? कंसीडरिंग इक्विलिब्रियम ऑफ बीम एंड अप्लाइंग कंडीशंस ऑफ इक्विलिब्रियम, ठीक है। सो देखो ना स्टूडेंट्स, हम सबसे पहले ना हम क्या करेंगे? अभी अबाउट पॉइंट बी मोमेंट लेंगे, ठीक है ना। सो समेशन ऑफ मोमेंट अबाउट पॉइंट बी इक्वल टू 0। स्टूडेंट्स जनरली ना हिंज सपोर्ट जहां पे होता है ना, अबाउट दैट पॉइंट मोमेंट लेने की प्रैक्टिस रखो, ठीक है ना। ओके, अब देखो ना, अबाउट बी हम मोमेंट ले रहे हैं। अबाउट बी मोमेंट लेते समय स्टूडेंट्स चलो वन बाय वन स्टडी करेंगे। सबसे पहले 1200 के बारे में सोचो। अबाउट बी 1200 की मोमेंट क्या है? एंटी क्लॉकवाइज ना स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है ना। अबाउट बी 1200 की मोमेंट एंटी क्लॉकवाइज, सो माइनस 1200 इंटू क्या है? 2। उसके बाद अबाउट बी, आर बी पासेस थ्रू बी ना, सो अबाउट बी आर बी की मोमेंट 0। अब देखो 2000 के बारे में सोचेंगे। अबाउट बी 2000 की मोमेंट क्लॉकवाइज, सो प्लस 2000 इंटू 2000 का फ्रॉम बी डिस्टेंस क्या है? 2, ओके। उसके बाद अबाउट बी 1200 की मोमेंट क्या है? प्लस 1200 इंटू 1200 का फ्रॉम बी डिस्टेंस क्या है? 2 प्लस 2 मतलब 4। उसके बाद अबाउट बी आरडी की मोमेंट क्या है? एंटी क्लॉकवाइज मतलब माइनस आरडी इंटू क्या है? 6।
इक्वल टू 0। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप देखो ना, यहां पे ना स्टूडेंट्स हम इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक इसका ना कैलकुलेशन करेंगे। सो 6400, ये माइनस टर्म इधर लिया तो प्लस हो जाएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। अब ये जो इंटू 6 है ना, इधर लिया तो अपॉन ना, सो यहां पे ना स्टूडेंट्स आर डी की वैल्यू मिल जाएगी 1066.67 न्यूटन, ठीक है ना। दिस इज रिएक्शन आर डी। ओके, अब हमारी नेक्स्ट कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम, समेशन ऑफ एफ वाई इक्वल टू 0। ओके, समेशन ऑफ एफ वाई में ना 1200 क्या आएगा देखो, माइनस आएगा ना, डाउनवर्ड मतलब माइनस, सो माइनस 1200 प्लस आर बी माइनस 2000, ठीक है ना, माइनस 1200 प्लस आरडी मतलब 1066.67 इक्वल टू 0। ओके, अब स्टूडेंट्स ये जो रिमेनिंग ऑल पार्ट्स है ना, इनका आप कैलकुलेशन करो तो यहां पे आर बी बाकी सबका कैलकुलेशन माइनस 3333.33 इक्वल टू 0। ओके, माइनस टर्म इधर लिया तो प्लस ना स्टूडेंट्स, तो यहां पे आरबी की वैल्यू मिल जाएगी 3333.33 न्यूटन, ठीक है ना। यहां पे ना ऑल फोर्सेस आर इन न्यूटन ना, all forces are in Newton, that's why reaction is also in Newton. Okay, next question, calculate support reactions for beam loaded as shown in figure using analytical method. Okay, देखो ना स्टूडेंट्स, यहां पे हमें डायग्राम क्वेश्चन में गिवन है, क्या है देखो, एट ए हिंज सपोर्ट, ठीक है ना, एट बी रोलर सपोर्ट एंड बी सी क्या है, ओवरहैंगिंग पार्ट ना। सो स्टूडेंट्स बीम ए बी सी क्या है, ओवरहैंगिंग बीम। ओके, अब यहां पे हमें सबसे पहले स्टूडेंट देखो ना, ये जो रोलर सपोर्ट है ना, इसका सरफेस क्या है, हॉरिजॉन्टल। तो एट बी जो रिएक्शन आर बी होगी ना, कैसे होगी, वर्टिकल। और एक बार अगर सरफेस हॉरिजॉन्टल हो तो उसको परपेंडिकुलर मतलब आरबी विल बी वर्टिकल। उसके बाद एट ए, एट ए क्या है, हिंज सपोर्ट ना स्टूडेंट्स। सपोज ये पॉइंट ए है, जनरली क्या होता है देखो, एट ए मतलब एट हिंज सपोर्ट हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एच ए एंड वर्टिकल रिएक्शन क्या होती है, वी ए, एंड इन दोनों का नेट होता है आर ए। क्लियर स्टूडेंट, देखो ना पहले ना लोडिंग ऑब्जर्व करो, यूडीएल जो है ना उसकी एक्शन क्या है, वर्टिकल डायरेक्शन में है, 5 किलो न्यूटन वर्टिकल डायरेक्शन में, एंड इंपॉर्टेंट आरबी आल्सो इन द वर्टिकल डायरेक्शन। इसका मतलब यहां पे ना इंक्लाइंड या फिर हॉरिजॉन्टल एक्शन जीरो, इंक्लाइंड या फिर हॉरिजॉन्टल एक्शन जीरो, दैट्स व्हाई हॉरिजॉन्टल रिएक्शन एच ए इक्वल टू जीरो। अब एच ए इक्वल टू जीरो इसका मतलब आर ए इक्वल टू क्या होगा, वी ए, ठीक है ना। दैट्स व्हाई एट ए देयर इज वर्टिकल रिएक्शन आर ए। क्लियर ना स्टूडेंट्स। ओके, सबसे पहले ना हम इसकी सिंप्लीफाइड डायग्राम ड्रॉ करेंगे। सो यहां पे क्या करो, अभी यूडीएल मत लो क्योंकि हम यूडीएल की जगह क्या लेते हैं, इक्विवेलेंट पॉइंट लो, ठीक है ना। यूडीएल छोड़ के ना सब एज इट इज ड्रॉ करो, ठीक है ना। बाकी एट ए देयर इज रिएक्शन आर ए, एट बी देयर इज वर्टिकल रिएक्शन आर बी, ठीक है। अब स्टूडेंट देखो ना, यूडीएल इज ओवर 6 मीटर स्पैन ना, यूडीएल इज ओवर 6 मीटर स्पैन, तो 6 मीटर का मिड पॉइंट 3 मीटर ना, सो फ्रॉम ए 3 मीटर एंड एंड सी से भी 3 मीटर, देखो ना फ्रॉम बोथ एंड 3 मीटर, मतलब यहां पे क्या होगा अभी, इक्विवेलेंट पॉइंट लोड, जिसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी, देखो ना इंटेंसिटी क्या है 1 इंटू टोटल स्पैन क्या है 6, 1 इंटू 6 मतलब 6
किलो न्यूटन का इक्विवेलेंट पॉइंट लोड। सो यहां पे ना स्टूडेंट्स क्या करो, अभी डॉटेड पॉइंट लोड दिखाओ, कितनी मैग्नीट्यूड, 6 किलो न्यूटन। क्लियर? ओके, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें कैलकुलेशन करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, आर ए एंड आर बी फाइंड करना है। मैंने क्या बोला था, जनरली अबाउट हिंज सपोर्ट रिएक्शन या फिर मोमेंट लेने की क्या करो, आदत रखो। ओके, सो स्टूडेंट्स कैलकुलेशन की शुरुआत कैसे करेंगे, देखो, कंसीडरिंग इक्विलिब्रियम ऑफ बीम एंड अप्लाइंग कंडीशंस ऑफ इक्विलिब्रियम। ओके, हम यहां पे ना स्टूडेंट्स अबाउट पॉइंट ए, मतलब अबाउट हिंज, हिंज सपोर्ट कहां पे है, ए ना, अबाउट ए हम क्या लेंगे, अभी मोमेंट लेंगे। सो देखो अभी समेशन ऑफ मोमेंट अबाउट पॉइंट ए इक्वल टू 0। देखो ना, आर ए पासेस थ्रू पॉइंट ए ना, देयरफॉर अबाउट ए आर ए की मोमेंट 0। ओके, अब ये जो 6 किलो न्यूटन है स्टूडेंट्स, इसकी अबाउट ए मोमेंट क्लॉकवाइज ना, सो प्लस 6 इंटू इसका फ्रॉम ए डिस्टेंस क्या है, 3। उसके बाद ना हम 5 की मोमेंट लेंगे, प्लस ना अबाउट ए 5 की मोमेंट क्लॉकवाइज, सो प्लस 5 इंटू इसका फ्रॉम ए डिस्टेंस क्या है, 6। ओके, उसके बाद अबाउट ए आरबी की मोमेंट एंटी क्लॉकवाइज मतलब माइनस, तो माइनस आरबी इंटू आरबी का फ्रॉम ए डिस्टेंस क्या है, 5 इक्वल टू 0। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप अच्छी तरह से देखो स्टूडेंट्स, ये जो पार्ट है ना 6 इंटू 3 मतलब 18, यहां पे 6 इंटू 5 मतलब 30, 18 प्लस 30 मतलब 48 इक्वल टू 5 आरबी। ठीक है ना, अब इंटू 5 इधर गया तो अपॉन 5। सो स्टूडेंट्स यहां पे ना हमें आरबी की वैल्यू मिल जाएगी 9.6 किलो न्यूटन। ठीक है ना, डायरेक्ट लिखा तो भी चलेगा। ओके, उसके बाद हमारी नेक्स्ट कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम क्या है, समेशन ऑफ एफ वाई इक्वल टू 0। अब स्टूडेंट समेशन ऑफ एफ वाई में आर ए अपवर्ड प्लस 6 डाउनवर्ड माइनस आर बी अपवर्ड प्लस 5 डाउनवर्ड माइनस। सो देखो यहां पे लिखता हूं प्लस आर ए माइनस 6 प्लस आरबी, आरबी मतलब 9.6 माइनस 5 इक्वल टू 0। ठीक है, देखो ना स्टूडेंट्स, माइनस 6 माइनस 5 माइनस 11, माइनस 11 प्लस 9.6 मतलब माइनस 1.4 ना, देयरफॉर आर ए माइनस 1.4 इक्वल टू 0। देयरफॉर फाइनली आर ए इक्वल टू 1.4 किलो न्यूटन। ओके, सो स्टूडेंट्स दिस इज अवर फाइनल आंसर। यहां पे इंपॉर्टेंट क्या है, ऑल द फोर्सेस आर इन किलो न्यूटन ना, दैट्स व्हाई रिएक्शन का भी यूनिट क्या होगा, किलो न्यूटन। ओके,